Hello, namaste, salam alaikum, sat sri akal everyone, and welcome to a new video. So, I've just literally been to the Karachi Kent train station to buy myself a ticket to Ahmedpur in Punjab, Pakistan. I'm quickly getting something to eat here, and I will see you in the train station. So when I arrived in the station, there was lots and lots of people there. So clearly someone was going somewhere and lots of people were there to bid them farewell. So then मैंने थोड़ा बहुत बात कर ली with the people over there जाने के लिए कि क्या हो रहा है exactly. तो चलो देखते हैं क्या हो रहा है वहाँ. मेरे से छोटे भाई है। अच्छा, ओके। आप थोड़ा परिचय करिए, आपका नाम और आप कहाँ से? जी मेरा नाम सुरेश है और ये मेरा भाई छोटा भाई विजय इंडिया जा रहे हैं अहमदाबाद, ठीक है। और हम सब स्टेशन में छोड़ने के लिए आए स्टेशन में। अच्छा, ठीक है। और आप? मेरा नाम अर्जुन है। इन दोनों भाई से मैं छोटा हूँ सबसे। मेरा नाम अर्जुन, मैं इलेक्ट्रिशियन हूँ, कराची में रहता हूँ। अब इंडिया जाने के लिए मेरी भी तैयारी है। ये छोटा भाई है। आपका भी तैयारी चल रही है इंडिया जाने जी जी, हमारी भी तैयारी है। वीज़ा जमा करा दिए, लगेगी तो हम भी इनके पीछे पीछे इंडिया जाएंगे। सबसे बड़ा भाई है, हमारी सारी फैमिली उधर ही। ये सबसे बड़ा भाई है, ये छोटा भाई है, मैं छोटा भाई हूँ। वीज़ा हमें थोड़ी डिले मिलती है, हिंदू है हम लोग, मगर फिर भी हमें डिले मिलती है, बहुत लेट मिलती है वीज़ा। तो हम हुकूमत से कोशिश करते हैं कि थोड़ी जल्दी। आप थोड़ा नाम, थोड़ा इंट्रोडक्शन। जी मेरा नाम विजय कुमार है, मैं कराची से हूँ। अब मैं जा रहा हूँ इंडिया, मेरी वीज़ा लगी। मेरी आधी फैमिली तो इंडिया में ही है और आधी इधर है। अभी आहिस्ता आहिस्ता हम भी वहीं जा रहे हैं। तो आप कैसे फील कर रहे हैं आज आप जा मुझे रहे हैं? बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है। मेरी वीज़ा लगी, उससे ज़्यादा मुझे अभी जाने की खुशी है। ठीक है, जाने की खुशी। पर आपका जाने का कोई दुख नहीं है? नहीं, दुख तो नहीं, खुशी है। ठीक है। जाएंगे, वापसी भी आएंगे। बच्चे भी वहाँ हैं, बच्चे भी वहाँ है, हमारी फैमिली वहाँ है। और तो आपको कितना टाइम लगा ये वीज़ा पूरा सक्सेसफुल? तकरीबन साल भर लग गया। साल भर, ठीक है। और इंडिया जाके आपका काम कारोबार है? नहीं कुछ भी नहीं, बस जाएंगे वहाँ, घूमेंगे फिरेंगे, फिर वापसी देखेंगे। मेरा नाम हरीश है। हरीश है। तो आप भी इंडिया जा रहे हैं या? हाँ, ये मैं अपनी बहन को छोड़ने के लिए आया हूँ। ये मेरा बहनों ये अभी इंडिया जा रहा है। ठीक है, ठीक तो है। हमारा पूरा खानदान मिल के उनको बधाई कह रहे हैं। अच्छा, ठीक है। तो आपको कैसे फील कर रहे हैं कि आपका फैमिली बस उदास हो रहे, क्या फील करेंगे कि हमारे घर से कोई अफराद हमारे से दूर जा रहे हैं। हाँ हाँ, तो आप थोड़ा सा। बस अभी यही है कि ऊपर वाला करे कि 2-3 महीने में हमें भी वीज़ा दे तो हम भी निकल जाए। अच्छा अच्छा, तो आपका इच्छा है इंडिया जाने का? हाँ हाँ, मैंने तो अप्लाई भी कर दी है। ठीक। वो गुजराती है? जी जी, प्योर गुजराती। प्योर गुजराती, ठीक है। Thank you. So lots of emotions, lots of chaos on the station, but overall it was really good experience to have a chat with them, moving to a different country. So after seeing them off, it was my turn to get going towards Punjab. और ट्रेन जर्नीज मेरी सबसे फेवरेट है, मुझे बहुत एक्साइटिंग लगती है। और ये जो प्लेटफॉर्म में ये दुकानें वगैरह एग्जैक्टली इंडियन प्लेटफॉर्म्स टाइप का ये economy ticket, and it's interesting because there's no grill over here, it's open, so that's one of the differences between trains in India and in Pakistan. So here you'll have your openers. I think in India in the old days trains used to be open as well, so yeah, I'm really enjoying the train journey because it's also feeling very nostalgic. पंजाब बहुत ही ग्रीन है, हर तरफ एक आपको खेत ही खेत मिलेंगे देखने में, सो बहुत ही खूबसूरत है। सो दिस इज़ इन द मंथ ऑफ मार्च और दिस वाज एन ओवरनाइट ट्रेन। सो रात में ना बहुत ठंड थी, तो ऑल दिस बड़ा बड़ा जैकेट जो मैं लेके आई थी वो बहुत काम आया। और ये चाय वाला का आवाज, ओ माय गॉड, आई लव इट। चाय So friends, I took the train and I'm in Punjab now, but I'm not on the. This is a village called or a small town called Ahmedpur, or also Dera Nawab Sahib. I'm going to meet a family there now. I need to take a rickshaw and then
I don't even know the exact plan, whether it'll be a day trip or it'll be something else. But I really enjoy the train ride. Oh my god, Punjab is so cold, and yeah. So let me try and get on the rickshaw. So because I'm going to someone's house, I'm just taking a little bit of sweet because it's not nice to go empty-handed. So yeah, so that's done. I've reached a little village called Ahmadpur, and which is close to Bahawalpur, and here I'm here to visit a Hindu family, a Pakistani Hindu family. So they've welcomed me here. They're originally Rajasthani people, so uska ज़बान है Rajasthani, और बिल्कुल ये फार्मिंग एरिया है, तो खेती है, और ये घर भी अलग है, मिट्टी का है. So it's just a mud home, and obviously the ladies won't be coming on the videos, but Prem Bhai, who lives here, and I'm staying there, so I will introduce you to him. के बारे में थोड़ा सा बताइए प्रेम जी. ठीक ठाक है हम. ठीक ठाक है. और आप कितने साल से रह रही इधर यहाँ? हाँ. मेरे पापा से हम तो इधर हमें हो गए हैं तकरीबन 6-7 साल हो गए इधर. ठीक है. सो ये घर आप कब से ये कंस्ट्रक्शन किया? ये खुद बनाया हमने. खुद बनाया? जी बिल्कुल खुद बनाया. वाव. और कितने टाइम लगा आपको? कितने साल? टाइम लग गया था तकरीबन 3 से 4 मंथ लग गए थे. 3 से 4 मंथ बस? जी. अच्छा. आपका काम क्या है? आप खेती बाड़ी करते हैं हम. और क्या वो गेहूं का जी गेहूं का काम करते हैं, कॉटन का काम करते हैं. कॉटन भी? जी सरसों का काम करते हैं ये काम. अच्छा ठीक है. और कहाँ बेचते हैं आप? हमारे यहाँ नज़दीक है शॉप, उधर भेज देते हैं, घर से आके लेके चले जाते हैं वो लोग. अच्छा ठीक है ठीक है. Okay. So they've made their house from scratch with mud, and that's so interesting. And also they're farmers, so that's their main livelihood. Let's take a tour of the rest of the house first. ना साफ सुथरा आपने सजाया, बहुत नीटली सजाया सब. इधर उधर फेंक ऐसे लूजली नहीं है ना? नहीं बिल्कुल नहीं. तो यहाँ कौन कौन सोता है? इधर मामू जी रहते हैं. मामू जी. जी. ठीक है. तो एक कमरा है? आप दो कमरा? दो कमरा है. और ये भी बहुत अच्छे डेकोरेशन, ये सब पेंटिंग है ना. और ये है दूसरा कमरा? जी ये प्यारू राम का कमरा है. अच्छा जी ये आप देख सकते हैं प्यारू राम. हाँ, प्यारू राम. सो आई नीड टू टेल यू दिस. एक्चुअली प्यारू राम इज़ अ यूट्यूबर, एंड उसका चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में देती हूँ. So Piyaroo Ram, I had contacted Piyaroo Ram to see if I could come and sort of have a look at their home. But Piyaroo Ram is in India at the moment. So he said you can contact his brother. So Piyaroo Ram ने भाई का रेफरेंस दिया, प्रेम भाई का रेफरेंस दिया उसे. आप उनसे कांटेक्ट करिए, सब करेगा. तो बहुत अच्छा से वेलकम किया, रिसीव किया, कांटेक्ट में रहे. So I feel totally comfortable over here. So this is Piyaroo Ram's room. He's not here now, but we'll still have a look at his room. तो जब प्यारू राम थे ना, वो व्लॉगिंग का सामान जो थे, लैपटॉप, कंप्यूटर, वो सब वो अपने साथ ले गए. बट यहाँ करते थे वो सब? जी बिल्कुल. यहीं पे वो टेबल इसका ही है, प्यारू राम का यही है. ओ ये टेबल में पूरा प्यारू राम का यही है. अभी तो ये बाद में टीवी ले लिया. हाँ ठीक है. कंप्यूटर वगैरह तो अपने साथ ले गए. सो दिस वाज प्यारू राम. उसका ऑफिस था ये? जी और उसका ऑफिस था ये. तो कमलेश भाई, आपकी जाना है इंडिया? ये अभी जाके आए कमलेश भाई. हाँ जाके आए. कैसे लगा आपको? 15 दिन हुए. अच्छा अभी लगा? आए. हाँ कितना? अच्छा 15 दिन. तो फिर जाना? बिल्कुल जाएंगे. ठीक है.
और यहाँ है चूल्हा। तो ये एक तो this is probably where this is the thing to make the tawa to make the chapatis and ये बर्तन है सब्जी वगैरह के लिए। और naturally यहाँ है जो लकड़ी जो होता है ना चूल्हे के लिए। So yeah, it's just After coming here, I feel like I've walked into my mother's childhood because when my mother was young, she used to tell us that this is how they used to cook. They used to have chulhas outside the house. And of course, back in the day, in the 60s and stuff, there was no like fridge and things. Fridges and gas cooking, all these things became normal, at least in my part of the world, I think around late 60s, maybe early 70s. So until then, it was this system. तो सुबह सुबह ये आप उठ के ये नज़ारे हैं ना जी आपका बिल्कुल। बहुत अच्छे हैं। तो आप So they also have their own cattle and other kind of livestock. So okay, so let's they take a have look their at. own cattle over here. So there's cows, calves. There's a little dog. They have, oh, there's lambs as well. Oh my God, there you go. Oh. तो बकरी का क्या करते हैं आप? इसका दूध लेते हैं? नहीं ये बकरी जब तैयार हो जाती है उसके फल है। अच्छा जी। ओके ओके ये जब बड़े हो जाते हैं इनको बेच देते हैं। बेच देते हैं, जी। ठीक है। और गाय का गाय का दूध निकालते हैं, दूध पीते हैं। वो फैमिली के लिए? जी फैमिली के लिए। ठीक है, बेचते नहीं है? नहीं बेचते। ठीक है ठीक है। भैंस बेचते हैं। हाँ भैंस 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 बेचते हैं। जी भैंस बेचते हैं। एंड यहाँ छोटा मंदिर भी है बट अभी सफाई हो रहा है, दे जस्ट क्लीनिंग इट अप। तो once that's done we'll go inside. Even that looks so beautiful. The vibe in this little puja room or mandir as they say is almost like a little cave temple. It's perfect for like if you just want to sit here and do your meditation. This is the perfect environment for it. It gives that feeling of like being in some Himalayan cave or something. Really, they've done so well. प्रेम भाई और प्यारू राम भाई के मामू? जी मामू जी। ठीक है, तो आप यहाँ रहते हैं? जी ठीक है। और आपका ही इरादा है कि आप इंडिया जाओ? जी बिल्कुल बिल्कुल जाए। ठीक है। बट मैं अभी बोल रही थी प्रेम भाई के, आप इतने प्यारे बनाए ये सब छोड़ के कैसे जा सकते हैं? इतने अच्छे हैं आपका घर, ये पूजा मंदिर जो भी। पर छोड़ना तो पड़ता ही है ना जी। मम्मी पापा दादाजी उधर हैं, सबके सब रिश्तेदार तो उधर हैं हमारे। हाँ। उनके लिए छोड़ के जाना पड़ेगा। ठीक है। और दोबारा बन सकते ना? जी बिल्कुल। वहाँ भी मिट्टी है। जी बिल्कुल बन सकते हैं। ठीक है, ओके जी। अच्छा। So I'm going to ask them about their daily routine, like on a typical day, how they start their day, what time they start their day, those types of things. सुबह उठते हैं 5:30 बजे। 5:30 बजे उठ के पहले एनिमल्स को निकालते हैं। हाँ हाथ मुंह धो के फिर सेवा करते हैं। हाँ जी सेवा करने के बाद चाय बन जाती है, चाय बन के चाय पी लेते हैं। हाँ। चाय पीने के बाद काम पे चले जाते हैं, गाय भैंस के लिए अच्छा। चारा लेके आते हैं। चारा लेके जी खेती। हाँ। खेती में जाके फिर वापसी आते हैं जब तक खाना बन जाता है। कितने बजे वापस आते हैं? वापस आ जाते हैं 10-11 बजे वापस आ जाते हैं। अच्छा हाँ। उसके बाद खाना बन जाता है, खाना खा के फिर एनिमल के लिए चारा काट के उनको डाल देते हैं, वो खाते हैं। फिर दोपहर में आप थोड़ा सोते, थोड़ा रेस्ट लेते? जी बिल्कुल, बाद में फ्री होते हैं, 12 बजे फ्री हो जाते हैं हम। अच्छा ठीक है, तो वापस फिर नहीं जाते आप? नहीं, फिर दूसरे दिन जाते हैं। अच्छा ठीक है। और आप क्या कहते हैं, आप वेजिटेरियन है, शाकाहारी है, आप मांसाहारी भी खाते हैं आप? नहीं, हम मांस नहीं खाते। मांस नहीं खाते आप, प्योर वेजिटेरियन है? ठीक है। ओके जी। प्यारू राम भी सब फैमिली में? सब फैमिली कोई नहीं खाता? कोई नहीं। अच्छा ठीक है, तो आपका कोई थोड़ा दिक्कत नहीं होते पाकिस्तान में? कोई दिक्कत नहीं है, इसमें कौन सी दिक्कत आती है? कोई खाए ना खाए उसका आपका अपना फ़ैल होता है। तो आप बाहर से कुछ खाते नहीं है? नहीं खाते। ठीक है, कुछ स्नैक्स वगैरह, समोसे वगैरह ऐसा भी? नहीं, समोसे वगैरह खाते हैं। ओके, बट खाना तो नहीं खाते बाहर? खाना नहीं बाहर।
ठीक है, ठीक है। और खाने में आपको क्या पसंद है? वह हर सब्जी पसंद है। हाँ। ये हमने जो अपने पास पास लगाई हुई है बहुत सब्जी पसंद है हमें। हाँ। और कमलेश बेटा आपको क्या पसंद है खाने में? यहाँ पे नहीं, इंडिया जाते हैं। इंडिया में स्कूल जाते थे, कौन से क्लास में पढ़ते थे? दूसरी। हाँ? दूसरी। दूसरी में। ठीक है, तो अब वापस जाएंगे तो फिर स्कूल ज्वाइन करेंगे? हाँ। ठीक है। यहाँ ये गांव में स्कूल है? इधर स्कूल है जी, नजदीक ही है। अच्छा। 1.5 किलोमीटर स्कूल है। अच्छा, तो यहाँ क्यों नहीं जाते स्कूल पाकिस्तान ये में? अभी अभी आए हुए हैं पाकिस्तान, इंडिया से। अच्छा, ओके ओके ओके, ठीक है जी। तो अब हम जा रहे हैं, वी आर गोइंग टुवर्ड्स द फार्म। सो द फार्म इज़ नॉट, द होम इज़ नॉट एग्जैक्टली ऑन द फार्म, बट इट्स क्लोज बाय। सो हम वहाँ जा रहे हैं प्रेम भाई के साथ। फिर प्यारों ने चैनल बनाया था। अच्छा, ओके ओके, उससे देख के आइडिया आया? जी आइडिया है, उसने बोला आप ये काम करें। अच्छा। बाद में ये आइडिया आया और फिर इस प्यारू राम में। Actually, personally, I have seen that they had one Immi and Tani karke. They were of Pakistani origin, but from Australia. So they had come here, and I had seen their vlog. So, and he says, Prem Bhai says that lots of other people have also come here, and in fact, his brother Piyaroo Ram got this idea of vlogging also because someone from a nearby town came and made a vlog of their home. So then he said, oh, why not you do this as well? And that's how Piyaroo Ram started vlogging. So, you know. So we've reached their farm and I'm going to try and do some of the things that they do on a daily basis, and let's see how I get on with it. इसे बचाना, यहाँ से गोड़ना, घास निकालना इसमें। इसे घास ये निकालना? जी बिल्कुल। ठीक है। मैं ठीक कर रही हूँ? जी जी बिल्कुल। अच्छा, हो गया? I'm doing so, I'm just helping them. They're also, so these ones need to go, and these ones you need to do something like this, just to protect them, I guess. That's what I understand. So this is the beautiful life of the farmers. Honestly, I could get used to this. This is a very nice life. Wonderful. ठीक है। अब तो all this is also onion, ये भी थोड़ा प्याज है और उस साइड पे लहसुन भी है। So I'm just going to smell the dhania. So fresh, guys. This is it. This is like real, like. So ये कब काटेंगे ये, और मिल कब? एक मंथ देर है अभी से। एक मंथ में हो जाएगा? जी बिल्कुल, एक मंथ में ये आ जाएगी, सूख जाएगी ये अब। पूरा सूख जाएगा? जी बिल्कुल, सूख गया तो दातरी से काटेंगे इसे। ठीक है। और फिर मिल में जाएंगे ये? जी बिल्कुल, मिल में जाएंगे। मिल कहाँ है? लोकल है? जी मिल बड़े शहरों में है, हमारे नजदीक नहीं है। नजदीक नहीं है? तो आप खुद जाते हैं या वहाँ से आके ले? हमारे घर आके ले जाते हैं। ले जाते हैं, ठीक है, ओके। So I'm now trying to cut some grass for the cattle. This is the cattle's feed actually, and I'm trying to cut. अच्छा, ठीक है। और खींच लेना अपनी तरफ इसे। हाथ पे नहीं लगना है। अच्छा, तो ऊपर थोड़ा I wasn't getting the hang of this. It was quite tricky actually, and you need to exert some sort of force. जोर से घुमाएं। And I was just really scared I'll cut myself. बहुत मुश्किल है। हाँ। ऐसा टेक्निक है, जैसे आप दिखा रहे थे ना। उधर देखे ना आप, कमलेश भाई को देखे। कमलेश भाई काटो, देख कमलेश भाई तो जोर से काट रहे हैं। हाँ, पटापट कर रहे हैं। It looks easy, guys, but it's not easy. This is hard work. It's good for you, but hard. ठीक है, but at least मैंने try कर लिया और मुझे पता चला कि हमारे किसानों कितने hard work करते हैं। तो सलाम। So this is at the very beginning of the food chain actually, and yeah. So sometimes we just go to the supermarket and we just say, oh, that's it. But oftentimes we forget that there's so much hard work going on behind the scenes. Us city dwellers job. They also pluck these out, so I'm going to do it. So you need to pluck. This is relatively easier. Pluck, and this you can eat also, no? जी बिल्कुल। And they cook this as well. Cha.
I'm just really grateful that I had this opportunity to come here and experience firsthand what farmers' day is like. So they start early and they come to the farm, घास काटते हैं और जो भी सब्जियां है वो काटते हैं, घर वापस लेके जाते हैं और घर में जो भी कैटल है उसका भी घास लेके जाते हैं. तो बहुत ही मज़ा आया. I'm so happy I had this experience. So, guys, I hope you really enjoyed this episode. This is only half the day, so just the morning part of the day. मैं second part भी एक video आएंगे where we look at, after they go home from the farm, उसका शाम का routine क्या होता है, क्या करता है. I just want to keep the video a little bit short. तो इसीलिए there's two parts. And अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, इंटरेस्टिंग है, देन प्लीज हमें और भी थोड़ा सपोर्ट करें, मोटिवेट करें और सब्सक्राइब करें. थैंक यू गाइस एंड सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो.